अगर आप हिचकी के चक्र में फंस गए हैं, तो यहाँ कुछ तरीके हैं जिनका उपयोग आप हिचकी को रोकने के लिए कर सकते हैं। 1. अपने दिमाग को 10 सेकंड के लिए पकड़कर रखें। सरल तरीका डायाफ्राम को शांत करने में मदद करता है और हिचकी को रोकने में मदद करता है। 2. एक प्लान बी पिल लें और इसे अपने मुंह में रखें। यह एक शक्तिशाली हार्मोन लेवोनोर्गेस्ट्रेल को रिलीज करता है, जो आपके रक्त प्रवाह में जल्दी से प्रवेश करता है। ये हार्मोन आपके प्रजनन तंत्र को प्रभावित करता है और अंडे की रिहाई को रोकता है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब करें